नागपुरात काँग्रेसची भव्य मशाल यात्रा काढण्यात आली या यात्रेमध्ये प्रदेशाध्यक्ष हर्षवर्धन सकपाळांसह काँग्रेसचे कार्यकर्ते मोठ्या संख्येनं सहभागी झाले होते नागपूरच्या विराटी चौक ते संविधान चौकापर्यंत ही यात्रा निघाली होती या सभेदरम्यान बोलताना तुषार गांधींनी टीका केली तर हर्षवर्धन सकपाळ यांनीही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघावर सडकून टीका केली दरम्यान उद्यापासून नागपूरच्या दीक्षाभूमीतून संविधान सत्याग्रह यात्रेला सुरुवात होणारे तत्पूर्वी ही मशाल यात्रा काढण्यात आली गांधींच्या तत्वज्ञानाचा विरोध म्हणून तुम्ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची स्थापना केली आणि काल तुम्हाला गांधींच्या पुढे येऊन उभं राहून तुम्हाला सलामी द्यावी लागली हा तुमचा पराभव आहे हे तुमचा अपयश नाही हे तुमचा पराभव आहे काल तुम्ही गांधींना सरेंडर झालेला आहात गांधींना शरण आलेला आहात आणि आता गांधींना शरण आल्यानंतर तुमच्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचं औचित्य काय जर तुमचं औचित्य दुरलं नाही तुम्हारा गांधी पुढ़े हाथ जर जोड़ा लगता राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बरखास्त करो एक कहानी है कि एक शायर था और उस जमाने में वो राजकीय शायरी करता था और धर्म के ऊपर सवाल उठाता था, था राजा के ऊपर सवाल ऊपर उठाता था, था तो राजा भी नाराज हो गए और मौलवी भी, भी नाराज हो गया। तो उसको सजा है मौत दी गई और लोगों को कहा गया नागरिकों को कहा गया कि उसको आके सबने पत्थर मारना तो सब लोग आए कुछ शौक से मार के गए कुछ डर के मारे मारे गए मार के गए एक नागरिक था जिसका जमीर बहुत जागरूक था सोया नहीं था उसने एक फूल उठाया और उस शायर के ऊपर वो फूल फेंका वो शायर ने उसको कहा कि उन जाहिलों के पत्थर से जितनी पीड़ा मुझे होगी उससे ज्यादा पीड़ा तेरे फूल से होगी अगर बापू की वो प्रतिमा बोल सकती तो कल आए हुए उन नाटकीय ढोंगियों को कहती कि नथुराम की तीन बोलियों से मुझे जितनी पिला नहीं हुई वो ये आपके झूठे नाटक से हो रही है जो तो फूल चढ़ाने का नाटक आप कर रहे हैं उसे हो रही है ये हमारी बदनसीबी है